अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको चंद ऐसी देसी अद्वियात बताऊंगा जिनके इस्तेमाल करने से आपके बर्ड किसी किस्म की बीमारी या नुकसानदा वायरस असर नहीं करेगा। और अगर आपके बर्ड्स बीमार हैं तो इंशाअल्लाह इसके इस्तेमाल से बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएंगे। ये जंगल में पाई जाने वाली आम अशिया है, आपको किसी भी पंसार की दुकान से बहुत कम रेट पर मिल जाएंगी। इन अशिया का काम दिल को ताकत देना है और जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ पैदा करना है और जिस्म में हर किस्म के दर्द को दूर करना है, हर किस्म का बुखार को ख़त्म करना है। और जो बर्ड्स अचानक मर जाते हैं, इंशाल्लाह आपके बर्ड्स में ऐसा वायरस असर नहीं करेगा। तो सबसे पहले दोस्तों, कोलडोटों को अच्छी तरह तोड़ लेना है। और इनमें सब्ज़ पित्तानुमा इसको फेंक देना है। ये सारा बाहर निकाल देना। छिलके को अच्छी तरह उतार दें और से सभी को इसी तरह साफ़ करके गिरी का इस्तेमाल करना है और पीस लें। लहसुन को पीस लें, तबाशीर, जहर मुरक्ताई, पत्थर नमाज़ा है ये, कोलडोटों का पाउडर, और 7 ग्लो। इनको आपस में सबको मिक्स कर लेना है। दोस्तों, इनकी मकदार का ख़ास तौर पर ध्यान रखना है। मिक्स करने के बाद एक चम्मच बर्ड्स के दानों में अच्छी तरह मिक्स कर देना है और बर्ड्स को प्रोवाइड कर देना है। इंशाअल्लाह आपके बर्ड्स बिल्कुल सेहतयाब हो जाएंगे।